अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप? आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपना मोबाइल का इंटरनेट कनेक्शन कंप्यूटर पे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास किसी सॉफ्टवेयर का होना ज़रूरी नहीं। आपके पास आपका जो मोबाइल का डेटा केबल है वो आपके पास होना ज़रूरी है। उसके बाद आप अपना मोबाइल का इंटरनेट खोलेंगे। हमारा इंटरनेट खुला हुआ है, वाईफाई से जुड़ा हुआ है। अभी ख्वाह आपका कनेक्शन वाईफाई से हो या डेटा कनेक्शन से हो, आप जिस तरह भी मोबाइल पे इंटरनेट कनेक्शन इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप इसको कनेक्शन को कंप्यूटर पे इस तरह शेयर कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपना मोबाइल सेटिंग खोलेंगे। सेटिंग खोलने के बाद आप कनेक्शंस में जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप मोबाइल हॉटस्पॉट एंड थ्रेटिंग इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन करते ही हमारे पास 3 ऑप्शन शो हो रहे हैं। उसके बाद आप अपना मोबाइल का डेटा केबल इसमें जुड़ेंगे। तो ठीक है दोस्तों, हमारा जो मोबाइल का डेटा का केबल है वो इसमें कनेक्ट हो गया है। उसके बाद आप USB थ्रेडिंग इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन करते ही आपका मोबाइल का इंटरनेट कनेक्शन कंप्यूटर की तरफ शेयर होगा। अभी मैं कुछ इस पर इस्तेमाल करके आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल मालिक हुज़ैफ़ा को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि हम इस तरह के और भी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लाएं।